Actually, I'm grateful to Bhushan sir for bringing this to me. Right. We have been planning to collaborate on various occasions, but wo ho nahi paya isse pehle. And then Bhushan sir sent me this song and unhone kaha ki bas ye sun le gana. And मैंने सुना और कसम से मैं उस दिन सिर्फ यही गाना सुन रहा था ऑन लूप right. चाहे मैं गाड़ी में था चाहे मैं जिम में था चाहे मैं घर में था मैं यही गाना सुन रहा था एंड दैट्स व्हेन आई टोल्ड देम दैट द सॉन्ग आई एम रियली हुक टू एंड दैट्स व्हेन ही टोल्ड मी कि ये टीम है यू नो बीप्राक है जानी है अरिजीत सिंह गाना गाने वाले हैं नोरा होने वाली है सो आई थॉट इट्स अ ग्रेट टीम टू कोलैबोरेट विद एंड जस्ट समथिंग आई रियली फॉलो माई हार्ट व्हेन इट कम्स टू डूइंग समथिंग क्रिएटिव And this just took my heart away in a second. So I just jumped into it. And right. thank you so much for having me, sir, on this. As I actually, जैसे आपने कहा, मैं 88 में born हुआ हूँ, 90s kid है हम. तो हम तो वो जो indie pop culture है और आज भी वो सारे गाने सुनते हैं और वो videos को याद रखते हैं, you know. And उसमें एक nostalgia है. और वो हम बहुत miss करते थे. बीच में जब वो चला गया था, then we were really missing it a lot. And then of course Bhushan ji and T series brought it all back. Yes. With singles and music videos. So I just wanted to be part of something, a culture which I have seen as a kid. Mm-hmm. You know, and uski fond memories hai mujhe. To aajkal jo bacche hain, jo youngsters hain, unhone wo shayad nahi dekha hai jaise humne dekha hai. To I hope and pray ki ye jo singles aa rahe hain aur aage bhi jo aate rahenge, wo sab wo daur wapas lekar aayenge aur usse aur kahi aage lekar jayenge. And I don't think T-Series se better koi platform ya company hai jo audience ki indian audience ki nab samajhta hai when it comes to music absolutely obviously I'm very grateful for that I am a t series artist and my journey with t series has been very fruitful we've just been giving hits after hits and it is literally the engine of my career if you think about it we started with dilbar and that became an explosive worldwide hit and that put me on the map and people recognized me and gave me the necessary recognition I needed as an artist. And then, of course, T-Series, Bhushan Kumar sir had trusted me to do a role in Batla House with yes. Saki Saki. And that also is very explosive. And I'm just very grateful as an artist because it's very dicey. Our career is very dicey. Yes. You think you're going to be doing something nice. You take it out there and the audience doesn't respond well. But we've been very lucky that our collaboration with everything that we've done, whether it was Dilbar, Kamaria, Saki, and now Pachtaoge, it's been received very well by the audience. And I can't say more than thank you very much. I really appreciate it. Thank you for trusting me as an artist and trusting my talents. And thank you to the audience for the kind of love and support that they've been giving. It's been remarkable. Thank you so much. Actually, कोई भी गाने को आप views से नहीं calculate कर सकते हैं. It's the popularity of the song जो heartland में लोगों को गाना पसंद आता है. And it's definitely not directly connected to views. Yes. आज की डेट में जो भी गाना आता है सब लोग व्यूज़ की बात करते रहते हैं बट यू हैव टू सी 360 डिग्री कि कहाँ कहाँ पे लोग गाना सुन रहे हैं लोग अपनी गाड़ियों में गाना सुन रहे हैं देयर आर सो मेनी अदर प्लेटफॉर्म स्ट्रीमिंग साइट्स वहाँ पे गाना चल रहा है नहीं चल रहा है सो बिकॉज यूट्यूब बहुत फिक्टिशियस हो गया है कि सिर्फ व्यूज़ से आप गाने को एनालाइज कर लेते हैं कि ये गाना बहुत बड़ा हिट हो गया है बट ऐसा एकदम नहीं होता है एंड सब जगह पे व्यूज़ मतलब स्ट्रीम्स काउंट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं जो स्ट्रीमिंग साइट्स पे आते हैं रेडियो पे लोगों को गाना चलाना चाहिए खुद से जो रेडियो स्टेशन वाले हमारा ये गाना इमीडिएटली 3 days में चला रहे हैं जिसके लिए हम इतना कॉन्फिडेंट आई वॉज वेरी वेरी कॉन्फिडेंट अबाउट दिस सॉन्ग फ्रॉम द डे वन बिकॉज एक हार्टलैंड का गाना है ये yeah. और इसमें जो सैडनेस और पैथोस है वो हमेशा मीन्स वी हैव सीन ओवर द ईयर्स फ्रॉम लास्ट 20 years जो मैं म्यूज़िक कंपनी चला रहा हूँ एंड उसमें मैंने देखा कि ये सैड गाने बहुत बहुत लोग कनेक्ट करते हैं एंड व्हेन उनकी मेलेडी हमेबल हो और लिरिक्स एकदम आप गुनगुना सकें वो बहुत बहुत लोग इमीडिएटली कनेक्ट करते हैं एंड दैट इज़ द रीज़न आई वाज सो कॉन्फिडेंट एंड जब मैंने गाना विक्की को भी भेजा था तो सबसे ज़्यादा इनको एक्साइटमेंट गाने से ज़्यादा आई थिंक पंजाबी वोट की हुई थी बिकॉज इज़ वेरी कनेक्टेड टू पंजाबी कल्चर सो सो एम आई सो इसलिए हमारा वो कनेक्ट इमीजिएटली गाने पे भी बैठ गया एंड वी वर डेड श्योर अबाउट द सॉन्ग इसलिए हमने इस गाने का जिस दिन लॉन्च हुआ उसी दिन हमने बोला इसका सक्सेस करते हैं कि वी विल डू अ सक्सेस ऑफ दिस हो सकता था गाना इतना नहीं पॉपुलर होता लेकिन थैंकफुली आई वॉज मीन्स कॉन्फिडेंट इनफ एंड वो चीज़ रंग लाई और सारी दुनिया ने सारे लिसनर्स ने इसको अप्रिशिएट किया टुडे यू आर टॉकिंग ओनली अबाउट यूट्यूब व्यूज़ बट देर आर अदर स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पे जो स्ट्रीम्स हैं दैट इज़ ऑल्सो वेरी वेरी इंकरेजिंग
बहुत देर बाद रियलाइज किया, ओनली 3 days बैक somebody टोल्ड मी कि यार हाँ वहाँ पे कि राजी में भी नहीं मिली, मनमर्जिया में भी नहीं मिली, उरी में तो थी नहीं, संजू में भी नहीं मिली, मसान में मर गई, किसी में नहीं मिली। और फिर पता है मैंने क्या सोचने लग गया, आने वाली फिल्मों में मिल रही है कि नहीं मिल रही है, और तब भी मुझे पता लगा रही है तो जाके तीसरी फिल्म में मिलेगी मुझे, तो मैं बड़ा टेंशन में आ गया हूँ। तो मैं सर एक और गाना दे दो जिसमें हीरोइन मिल जाती है प्लीज़। ये मैंने सोचा नहीं था, बट अब मैं सच में सोच रहा हूँ, अब मैं स्क्रिप्ट वही पहले देखूंगा, पहले ही पूछ लूंगा, पहले ये बताओ हीरोइन मिल रही है कि नहीं मिल रही है वो बताओ। ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल फीलिंग, मैंने कभी अपने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि 4 साल के करियर में ऐसे इंट्रोडक्शन मिलेगा मुझे, पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी आ जाती है उसके साथ कि ऐसे ही काम करते रहो और अपना बेस्ट देते रहो, कंप्लेसेंट मत हो, डोंट टेक इट फॉर ग्रांटेड, बट इट्स अ ह्यूज ऑनर, आई थिंक द बिगेस्ट ऑनर इन द कंट्री एंड इट रियली मीन्स अ लॉट टू मी। ये एक जो मेलेडी होती है एक गाने के अंदर जैसे मैंने अभी बताया, वो आपको चूज करने की कला आनी चाहिए कि आप एक हमेबल मेलेडी जो यूनिवर्सली लोग उससे कनेक्ट हो सके और उसको गुनगुना सके। जैसे मैं जैसे भी जब भी गाना जज करता हूँ तो आई लिसन टू इट वंस एंड इफ़ आई गेट दैट सॉन्ग इन एक पहली हेयरिंग में ही मेरे को गाना अगर मेरे दिमाग में चढ़ जाता है एंड आई कैन हम इट, सो दैट सॉन्ग आई गो फॉर इट। एंड दिस थिंग इज गोइंग फ्रॉम लास्ट 15-20 ईयर्स एंड मीन्स 95% आई एम वेरी करेक्ट ऑन दैट काइंड ऑफ फीलिंग। सो इट्स जस्ट द सेलेक्टिंग अ सॉन्ग विद द मेलेडी एंड विद द लिरिक्स। सो वो चीज़ की एक कला आनी चाहिए विच फ्रॉम द पब्लिक पॉइंट ऑफ व्यू। नॉर्मली क्या होता है कि आप गाना सुनेंगे आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू से सुनेंगे, विक्की सुनेगा अपने पॉइंट ऑफ व्यू से सुनेगा, बट आई हैव टू लिसन फ्रॉम द यूनिवर्स पॉइंट ऑफ व्यू कि कौन से गाने पे लोग इसको इमीजिएटली गुनगुनाएंगे और एक्सेप्ट करेंगे। सो वो अगर आप में वो एक कला आएगी तो आप आराम से गाना कर सकते हो। आपका आंसर हेलो सर, हेलो सर, कल को गाने बनाने हो तो इस तरीके से कर सकते। तो उसी तरीके से ये इस तरीके का रूप किसी ने देखा नहीं था, नौरा का भी विक्की का भी इस तरीके से परफॉर्म करते हुए ऑन अ सैड सॉन्ग। तो उस ये शुरुआत है, जैसा आप पूछ रही हैं कि आशिकी टाइप एल्बम, दिस इज अ स्टार्ट। अगर आपको आशिकी के गाना रिकलेक्ट हो, अब तेरे बिन जी लेंगे हम, सो इट्स द मूड इज द सैडेस्ट रोमांटिक सॉन्ग जो होते हैं वो उस तरीके के गानों का भी शुरुआत हुई है। Definitely, आगे हम इस तरीके के काफी गाने देने वाले हैं। There are a few movie offers and we're in talks right now to decide what is the best film to go with for my career. But luckily, after Batla House, I've started getting great offers from directors and discussions have started, narrations have started, and I think that's the best way forward. You know what, anything that has a good story, for me content is key, and anything where I can play a character that could push me and push my skills forward, something that maybe you would not expect me to do. Kab se? Of course. Mujhe wo wali line bahut pasand hai ki मुझसे जो नजरें चुराने लगे हो लगता है कोई और गली जाने लग। सो और मैं इनफैक्ट आई वाज टेलिंग भूषण सर एंड नोरा आल्सो दैट आई एम रियली मिसिंग द ट्रू मैजिशियंस ऑफ दिस सॉन्ग, जानी, बीप्राक एंड अरिजीत सिंह ऑन दिस स्टेज टुडे, बिकॉज दे आर रियली द सोल ऑफ दिस सॉन्ग। एंड उन्हीं की वजह से जो दर्द हमने तो सिर्फ एक कहानी आप तक पहुँचाई है, बट जो गाना है वो उनका है और उन्हीं का मैजिक है जिस वजह से लोगों को पसंद आ रहा है। तो जानी के लिरिक्स, बीप्राक के म्यूजिक एंड अरिजीत के तो हम सब फैन हैं, बट जानी एंड बीप्राक का काम मैं बहुत पहले से फॉलो करता हूँ। मैं पंजाबी म्यूजिक बहुत सुनता हूँ तो मैंने उनका काम बहुत फॉलो किया है, सो आई नो देयर मैजिक। मैं जानता हूँ जानी के लिरिक्स कितने कमाल के होते हैं, एंड दिस टाइम आई गॉट टू इंटरेक्ट विद हिम, एंड उसमें हमेशा एक पर्सनल टच होता है, उसमें हमेशा एक फ्रैगमेंट ऑफ हिज ओन लाइफ होता है जो कि मुझे बहुत पसंद है, ऐसे आर्टिस्ट जो अपना सोल उसमें डालते हैं। सो बिग शाउट आउट टू जानी एंड बीप्राक एंड अरिजीत फॉर दिस मैजिक दैट दे क्रिएटेड। मुझे लग रहा है अरिजीत सिंह सर ने ना एक मुहिम शुरू की है, एक उन्होंने सोच के रखा हुआ है कि जो भी हार्ट ब्रेक लेके जो घूम रहे होंगे ना, जिनका हार्ट ब्रेक हुआ है वो मूव ओवर नहीं हो पा रहे हैं, वो बोलते कि नहीं आज मैं हो गया हूँ, एंड फिर अरिजीत सिंह कहते तू इधर आ, ऐसे कैसे तू मूव ऑन हो जाएगा बेटा, तू इधर आ, तेरे को तो मैं मूव ऑन नहीं होने दे रहा। तो आई थिंक उनके आवाज़ में तो ऐसा दर्द है दैट यू नो कि कई बार तो ऐसा लगता है कि आप अच्छे खासे रिलेशनशिप में हो, आप गर्लफ्रेंड को बोलो कि आज ब्रेकअप कर लेते, मेरे को अरिजीत का गाना एंजॉय करने थे और फिर हम वापस रिलेशनशिप में आ जाएंगे। तो आई थिंक उनकी आवाज़ इज जस्ट
एक कुछ है दैट जस्ट पुल्स यू इन यू नो एंड आई एम वेरी हैप्पी दैट आई गॉट टू कोलैबोरेट विद हिम ऑन दिस सॉन्ग. सी हमने उनके साथ काम शुरू किया था फ्रॉम आशिकी एंड आशिकी जो टू थी हमारी उसमें तुम ही हो गाने काफ़ी मतलब मोर ऑर लेस पूरी एल्बम उन्होंने गाई थी और वहाँ से एक उनका एक डिफरेंट जर्नी शुरू हुई थी गानों को लेके. हालांकि उस टाइम उनके जवानी दीवानी के भी गाने आए थे जिसमें उन्होंने काफ़ी सारे डांस ट्रैक बदतमीज़ दिल वगैरह गाए थे और काफ़ी सारे गाने गाए थे जो बलम पिचकारी गाना गाया था जो बहुत बड़ा हिट हुआ था उस दौरान. तो बहुत ही वर्सेटाइल सिंगर हैं और आज उस मुकाम पे पहुंच गए हैं कि मीन्स जहां हमारे काफ़ी बड़े बड़े जो पुराने हमारे सिंगर्स हैं जो उस मुकाम पे पहुंचे हुए हैं उस लेवल तक वो पहुंच गए हैं क्योंकि उनकी इतनी फाइन सिंगिंग है. अगर आप उनसे कोई सैड गाना गाने के लिए कहें तो ही विल सिंग सैड रोमांटिक डांस एनीथिंग एनी रेंज एनीथिंग. सो आई थिंक वो बहुत वर्सेटाइल हैं और ही इज़ द बेस्ट सिंगर टुडे वी हैव.